को लेके चलते हैं भाई, सबसे बड़ी मंडी में यहाँ की। चलो चलते हैं। और ये देखिए बहुत बड़ी मंडी है, यहाँ पे ऊँट बूट भी हो सकते हैं। कितनी प्यारी गाय है। बहुत प्यारी है दोनों गायें। यहाँ पे भी गाय हैं, बहुत सारी काउज हैं, वाइट एंड ब्लैक, ब्राउन एंड वाइट, ये तो पूरी ब्राउन है। और वो देखिए कितनी छोटी है, कोने में अकेले बिल्कुल। तो देखिए काऊ को लेके जा रहे हैं वो भी। एकदम से ले आए दूसरी। चलो बस चलते हैं आगे। उसे नहीं दबाना, इधर घूमो। यार कैमरामैन बहुत प्यास लग रही है यार, पानी ले आओ। छोटा भाई है ना। चलो चलते हैं भाई वापसी घर की तरफ। ये भाई बहुत लाइट वाइट चली रही है, जनरेटर चलने, शोर भी हो रहा है बहुत ज़्यादा। चलो चलते हैं, वैसे भी मुझे प्यास भी लग रही है। चलो चलते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय। नहीं, सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए।